दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Huawei Y5 प्राइम 2018 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले। तो दोस्तों इसका जो लाउड स्पीकर होता है एयर स्पीकर दोनों एक ही स्पीकर से काम करते हैं। तो एक ही स्पीकर से आपका अगर आपके एयर स्पीकर भी मसला है या लाउड स्पीकर में तो आपको एक ही स्पीकर तब्दील करना पड़ता है। तो बैक कवर खोलने के बाद इसके ऊपर हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका ये कवर हटा दे। कवर हटाने के बाद सबसे पहले आप इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दे, या इसको बिना बैटरी डिस्कनेक्ट ना भी करे तो कोई मसला नहीं। और इसका जो ये स्पीकर है इसको बाहर निकाल दे। लेकिन अगर आप बैटरी को डिस्कनेक्ट करेंगे तो अच्छा होगा, इससे करंट वगैरह ख़त्म हो जाएगा। तो आपका कहीं पे हाथ या चिमटी वगैरह लग जाए तो इससे बोर्ड में मसला पैदा नहीं होगा। स्पीकर निकालने के बाद इसमें नया स्पीकर लगा ले और इस पर एक कवर रख दे। जब कवर सही तरह से बैठ जाए तब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे डाल दे।